हेलो फ्रेंड्स, चलो मैं आपको अपने घर लोहाली ले चलती हूँ। ये है मंदिर कैची धाम। लोहाली जाने के लिए कुछ कच्चे और पक्के रास्तों से जाना होता है। रास्ते में हमें प्याऊ मिलता है जहाँ ठंडा पानी होता है। दूर से हमारा घर ऐसा दिखता है और पास से ऐसा दिखता है। घर का आंगन बहुत सुंदर है, जहाँ से नज़ारा एकदम मस्त होता है। बाय फ्रेंड्स।